हे गाइस, मैंने जो मुर्गियाँ कुड़ुक पे डाला था उसका सभी चिक्स जो है निकल चुका है। ये देखिए, इधर दोनों जो है एक ही साथ बैठ गए। और इसमें जो है 3 डाला था मैंने मुर्गियाँ, लेकिन जगह कम हो रहा था इसीलिए एक इसमें डाल दिया बाद में। इसमें भी बच्चा निकल चुका है। बच्चा जो है कल निकला है, मैंने वीडियो नहीं बनाया, टाइम नहीं मिला इसलिए। ये देखिए, तो अभी जो है बच्चे निकाल के बाहर रखेंगे। चलिए, उसमें जो है कम बच्चे रखा है और इसमें जो है ज़्यादा बच्चे रखा है मैंने। देखिए, तो चलिए पहले इनको बाहर निकाल लेते हैं। और इसमें जो है बाद में जो मुर्गी कुड़ुक पे आया था वो डाला था मैंने, उसका वीडियो मैंने अपलोड किया था। तो अभी इसका भी टाइम है, जब निकलेंगे तब देखेंगे। तो इसमें जो है सभी बच्चा रखा है हमने, ये देखिए। और ये रहा मुर्गियाँ। तो चलिए इनको दूसरे जगह पे शिफ्ट करके रखते हैं। इधर जो है दूसरे बच्चे भी रखा हुआ है हमने, ये देखिए। इधर ही रखेंगे इसके साथ, ताकि सब धीरे धीरे मिल जाए, नहीं तो बाद में लड़ाई करना शुरू कर देंगे। करीब 30 बच्चे निकला था, लेकिन उसमें से कुछ बच्चे मर गए हैं। कल आपस में ये लोग लड़ाई कर रहा था, इसी बीच कुछ बच्चे मर गए हैं। तो गाइस, ये देखिए सभी बच्चे इधर हैं। इधर 2 मुर्गी रखा है हमने और एक मुर्गी जो है बाहर रखा है, क्योंकि इधर अंदर रखेंगे तो वो लड़ाई कर रहा है, जिसके बीच बच्चे मर जाएगा नीचे आके। कल 3-4 बच्चा मर चुका है। और ये देखिए, इधर और एक कुड़ुक पे आ चुका है मुर्गी। उसके साथ में मुर्गा भी बैठा है एक। अभी इसको भी कुड़ुक में बिठाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।